मटन है गोट का, बिहार से मंगा है। हाँ दर तो उन लोग का खाना वाना पकाना, जलावन चुनना, बर्तन धोना, मसाला पीसना सब वहीं पर हम सीखे थे। और जो घर में होता है वो उनको नहीं खाना होता है। नहीं, वो बिल्कुल नहीं। आइए, स्वागत है, बधाई, सबसे खुशी का दिन आज है। लालू जी मतलब चैंपियन है इस चीज के, तो मैंने देखा मैं भी सीख लेता हूँ थोड़ा। Is there any politician who makes great food? लालू यादव जी makes great food. ये मटन है गोट का, बिहार से मंगा है। हाँ दर कितना डालना है लालू जी? दो चम्मच। 2 चम्मच। इसमें क्या है? इसमें ब्लैक पेपर और ओनली ब्लैक पेपर। बस ब्लैक पेपर। हाँ इतना? हाँ डालिए। धनिया। हाँ धनिया पाउडर पिसा हुआ सील पर। अच्छा, हल्दी और 2 स्पून। हाँ, एक और डाल दो। डालिए। बस उसको अंदर ढाल दीजिए। तो पहली बार आपने कब पकाना सीखा? छोटे थे? हाँ छोटे थे, 6-7 क्लास में। पटना हम आए थे, हमारे भाई लोग आए थे काम करने, तो बुलाए थे, तो उन लोग का खाना वाना पकाना, जलावन चुनना, बर्तन धोना, मसाला पीसना सब वहीं पर हम सीखे थे। मन से पूछेंगे कि आज क्या खाने का मन करता है, डिमांड के अनुसार सामान मंगा के पकवाते हैं। तो जैसे शाम का खाना होगा कब डिसाइड कर देते हैं? सुबह करते हैं या 7 बजे? बस वही जो इच्छा होती है, और जो घर में होता है वो उनको नहीं खाना होता है। नहीं, वो बिल्कुल नहीं। लास्ट मिनट? लास्ट में। और बाहर देश का भी खाना आपको अच्छा लगता है? आप थाई फूड खाया होता है ना? हाँ, उसका सैलड होता है, वो सलाद जो वो बहुत अच्छा होता है। वो बहुत अच्छा। वो मेरी बहन बनाती है। ओह अच्छा। मैं भिजवाऊंगा आपको। सोम थम। तो इसमें आप सब चीज मिक्स करके डालते हो? हाँ सब। इसमें और राजनीति में क्या फर्क है? उसमें भी आप सब मिक्स कर देते हो? सब मिक्स है? विदाउट मिक्सिंग राजनीति हो ही नहीं सकता। नो, आई ऑलवेज फाइंड लालू जी टू बी वेरी इंसाइसिव। जो इनका राजनीतिक ज्ञान है उसका मैं बहुत आदर करता हूँ। राजनीतिक मसाला क्या होता है? राजनीतिक मसाला होता है कि संघर्ष करिए, कहीं अन्याय देख रहे हैं तो उसके खिलाफ लड़ाई लड़िए। घी डालिए। और इसमें हमने कोई पानी वानी कुछ नहीं ऐड किया। घी डालिए। हाँ, घी। चलो अब ले बहन ने कहा है कि ये थोड़ा सा उसके लिए ले जाओ। उसने कहा है कि बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी मेरे लिए अगर मैंने नहीं किया। चपाती के साथ या प्लेट? चपाती। भैया आपको आती है कुकिंग वैसे? आती है, एक्सपर्ट नहीं हूँ। जब मैं यूरोप में काम करता था तो फिर सीखना पड़ा। मतलब अकेला रहता था तो सीखना ही पड़ा। तो बेसिक चीजें मैं बना लेता हूँ, बट एक्सपर्ट नहीं हूँ। लालू जी, हर 15 साल 20 साल ये जो बीजेपी वाले ऐसे नफरत फैला देते हैं, इसका कारण क्या है? ये पॉलिटिकल भूख जो होती है ना, हाँ। वो मिटता नहीं है। मगर जब आर्थिक व्यवस्था बेहतर होती है तो ये कम होता है। हाँ और जब आर्थिक व्यवस्था खराब होती है तो ये बढ़ता है। जी जी। जैसे अभी आर्थिक व्यवस्था खराब है तो ये बढ़ता जा रहा है। बढ़ रहा है।
दुष्प्रचार इतना लोगों के मन में पैदा कर देते हैं, इतना मन में जहर बो देते हैं कि पूरा ब्रेन वॉश कर देते हैं। तो कहीं कुछ इंसिडेंट दे क्रिएट। अभी मेवात में जो हुआ या गुड़गांव में हुआ, सब चीज़ें बंद हैं, सबका नुकसान हो रहा है, स्कूलें बंद हैं, हर चीज़ बंद है। नाउ दे घर जल गए। लालू जी, आपको नहीं लगता कि ये पूरा जो करवाते हैं अंत में इनका लक्ष्य जनता का पैसा चोरी करने का होता है? साथ साथ ये लक्ष्य है कि गरीबों को जलाना, उनके घर को, उनके दौलत को जलाना, मकान को जलाना और उनको बस में करने का इनकी साजिश हमेशा रहती है। इतने साल आपने राजनीतिक काम किया, हमारे लिए आपका क्या सुझाव है? जो नेक्स्ट जनरेशन के नेता हैं राजनीति में, आपसे क्या सीख सकते हैं? मेरी राय ये है कि आपके माता पिता दादा दादी ने जो देश को नया राह दिया था, नया राह सिखाया था, अच्छे पद पर रखा था, उसे भूलना नहीं है। पॉजिटिव पॉलिटिक्स होनी चाहिए, प्रोग्रेसिव पॉलिटिक्स होनी चाहिए, और जो देश का जो इतिहास है वो हम लोग जो है सजा के रखें, बचा के रखें। जो देश की खूबसूरती है, जो डाइवर्सिटी है इस देश की, और नफरत को मिटा दें। हाँ, मिटा, ये तो सबसे जरूरी है। बहुत जरूरी। और ये मोहब्बत की दुकान खोलते हैं। मोहब्बत की दुकान खोले। हाँ, मेरी बहन ने कहा है कि ये थोड़ा सा उसके लिए ले जाओ। उसने कहा है कि बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी मेरे लिए अगर मैंने नहीं किया। ना सच बताओ, किसने बनाया? मैंने बनाया, लालू जी ने बनाया और मीसा ने बनाया, सब तीनों ने ग्रुप ने बनाया। ग्रुप कुकिंग की। बहुत अच्छा।